चिड़िया आ जाए तो कैसे कर रही है? एक बार ध्यान से सुनो। आगे में सुनी नहीं। आप ताली बजाओ। क्या बात है। अगर यहाँ पे अभी ऐसे टहलता हुआ एक खरगोश आ जाए तो कैसा लगेगा? तो स्लो कर दीजिएगा। आवाज थोड़ी सी स्लो कर दीजिए। रहने दो, हटा दीजिए। रहने दो, रहने दो, रहने दो भाई, रहने दो, रहने दो विनय जी, रहने दो। ओके, खरगोश रहने दो। हमको कह रहे हैं रहने दो भाई साहब। भाई बता तो दिया करो क्या नहीं बोलना है, ठीक है? तो उसके बाद तोता। अब यहाँ पे बिल्ली आने वाली है। बिल्ली आके बैठी है और अब बिल्ली का ना रोने का मन कर रहा है, थोड़ी उदास हो गई है। अब बिल्ली रोते रोते ना गुस्सा हो गई है, अभी वो झगड़ा करेगी। बिल्ली की लड़ाई की आवाज। थोड़े से जानवर हो गए, अभी जानवरों से मिलाएंगे। किसी ने यहाँ पे राज देखी है? उसमें एक एक्ट्रेस थी, उस कैरेक्टर का नाम क्या था? संजना। तो वो संजना की आवाज कैसी थी? याद है कुछ? याद है? विवेक याद दिलाएगा। विवेक याद दिलाओ। संजना। वो चिल्लाने वाला नहीं बोलते यार, वो चिल्लाता है। उसके बाद चिड़िया आ जाए तो कैसे कर रही है? एक बार ध्यान से सुनो। आगे में सुनी नहीं। आप ताली बजाओ। क्या बात है। अगर यहाँ पे अभी ऐसे टहलता हुआ एक खरगोश आ जाए तो कैसा लगेगा? तो स्लो कर दीजिएगा। आवाज थोड़ी सी स्लो कर दीजिए। रहने दो, हटा दीजिए। रहने दो, रहने दो, रहने दो भाई, रहने दो, रहने दो विनय जी, रहने दो। ओके, खरगोश रहने दो।